नमस्कार दोस्तों, मैं तौसिक गोट फार्म का ओनर अमृत तौसिक। जिस किसी भाई ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा ले, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये जो आप देख रहे हो वो ओरिजिनल कोटा ब्रीड की फीमेल गोट है, जिसने 2 बच्चे दिए हैं। ये आप देख सकते हो, ये सेकंड प्रेग्नेंट है। धन्यवाद दोस्तों।